बच्चों, यह है एक्सकावेटर। यह बड़ी मशीन ज़मीन खोदने के काम आती है। बच्चों, यह है बैकहो लोडर। यह खुदाई और सामान उठाने दोनों काम करता है। बच्चों, यह है आर्टिकुलेटेड डंप ट्रक। यह खराब और टेढ़े रास्ते पर भी चल सकता है। बच्चों, यह है रोड रोलर। यह सड़क को स्मूथ और मजबूत बनाता है। बच्चों, ये है बुलडोज़र। ये मिट्टी और पत्थर को धक्का देकर हटाता है। बच्चों, यह है कंक्रीट पंप ट्रक। यह कंक्रीट को पाइप से दूर तक पहुंचाता है। बच्चों, यह है टावर क्रेन। यह ऊंची बिल्डिंग बनाने में मदद करती है। बच्चों, यह है व्हील लोडर। यह मिट्टी और रेत को उठाकर ले जाता है। बच्चों, यह है मोबाइल क्रेन। यह आसानी से एक जगह से दूसरी जगह जा सकती है। बच्चों, यह है डंप ट्रक। यह रेत और पत्थर को एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है। बच्चों, यह है स्किड स्टीयर लोडर। यह छोटी जगह में आसानी से घूम सकता है। बच्चों, यह है क्रेन। यह भारी सामान को ऊपर उठाती है। बच्चों, यह है मोटर ग्रेडर। यह रोड को सीधा और लेवल करता है। बच्चों, यह है एसफल्ट पेवर। यह रोड पर गरम एसफल्ट बिछता है। बच्चों, यह है कंक्रीट मिक्सर ट्रक। यह सीमेंट को मिक्स करता रहता है। बच्चों, यह है फोर्कलिफ्ट। यह भारी बॉक्सेस और सामान उठाता है। बच्चों, ये है टेलीहैंडलर। इसका लंबा आर्म सामान को ऊपर तक पहुंचाता है। बच्चों, यह है ट्रेंच डिगर। यह जमीन में लंबी खुदाई करता है। बच्चों, यह है पाइल ड्राइवर। यह बड़े खंभों को जमीन में गाड़ता है। बच्चों, यह है ड्रैगलाइन एक्सकावेटर। यह बहुत बड़ी मशीन गहरी खुदाई के काम